दे दिया गया था। तो ये हो रहा था कि मोबाइल चालू रहता चल रहा था लेकिन बंद हो रहा था। ठीक है, तो बड़ा कीजिए, आराम से हिट कीजिए और आराम से उतार लीजिए। ये देखिए आराम से पूरा पेस्ट है यहाँ पे भी। ठीक है, लेकिन एक भी टैग नहीं टूटा, देखें एकदम क्लीन है, कोई दिक्कत नहीं। आराम से ये देखिए एक भी टैग नहीं है, टूटा है, एकदम फ्रेश निकला है। तो इसको क्लीन कर लिया जाए। क्या कि इसका आयरन, इसका रंगा एक्स्ट्रा है, इसका आप उठा लेंगे। धीरे धीरे कर लेंगे। मैं थोड़ा सा रोजमेरी यूज करता हूँ, उससे ये होता है कि यहाँ कोई बाल पकड़ेगा नहीं, रोजे से स्मूथ चलता है। आपका गुडविक देख रहे हैं, एक भी